आपके साथ भी ऐसा कभी हुआ होगा कि जब आप सोते हैं तो आप खर्राटे अचानक से लेने लगते हैं। तो क्या आपको मालूम है कि ऐसा क्यों होता है? नहीं मालूम तो हम आपको इसके बारे में बताएंगे। बताने से पहले हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। खर्राटे आना एक ऐसा समस्या है जिससे सबसे ज़्यादा असर आसपास सोने वाले लोगों पर पड़ता है। मायो क्लिनिक के एक रिपोर्ट के मुताबिक जब कोई नींद के दौरान सांस लेता है या सांस छोड़ता है तो गर्दन के सॉफ्ट टिश्यू में एक तरह की वाइब्रेशन होती है। ऐसा होने पर खर्राटे की आवाज़ आती है। सभी लोगों में ऐसा ही प्रोसेस होता है, लेकिन कुछ लोगों में इतनी तेज़ आवाज़ आती है कि खर्राटे बहुत अच्छे तरीके से सुनाई देता है।